जुहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया गलाकाल सहाला थाना अंचल 1730टा अवैध कफ सिरप जबत कराई जेनकि अभियुक्त माने हेले हेमंत हंस ओदापनी गाँ झारबन पुलिस स्टेशन रु आउ जड़े हेले चित्तरंजन बेहेर वार्ड नंबर 8 पदमपुर पुलिस स्टेशन। अन्य जबत कराइथिबार जिनिस माने हला महिंद्र जाइलो गाड़ी रजिस्ट्रेशन नंबर OR 17G2882 1730 एस्कप सिरप 3टा मोबाइल फोन गुटे खंडा आउ 980 टंका जबत कराई। गतकाली गोटे महिंद्रा जाइलो गाड़ी सीज होती प्राय 12 कार्टून कोरेक्स थिला आउ से कोरेक्स ट्रांसपोर्टेशन जेन मैंने करते जड़े हेमंत षण्ड झारबंद एरिया और चित्तरंजन बेहेर पदमपुर से दुई जन गोटे जाइलो गाड़ी रे 12 कार्टून कोरेक्स टोटाल 1730टा कार्टून कोरेक्स लोड होता तम गाड़ी रे से मैंने संबलपुर धरिक पदमपुर के आसुले पदमपुर एरिया बिक्री कर चेकिंग बेले शैलान धरा पड़े से जो अरेस्ट कराई और गाड़ी रे गोटे विपन खंडाटे भी मिलना खंडाटे भी सीज आमर ये मुहिमटा गत जुलाई मास अक्टोबर 4 मास भितर केवल एसपी निर्देश क्रमे गंजेई आ कोरेक्स पदमपुर बंद करवा लगी गोटे मुहिम चली 14टा कोरेक्स केस आम अलरेडी रेजिस्टर कलुन से 16 लोग अरेस्ट होइछन और गंजेई केस 11टा से 937 केजी गंजेई सीज और 13 जन अरेस्ट होकर फरार होइछन।